जय श्री राम दोस्तों। अभी हम हैं श्री राम जन्मभूमि परिसर में और आपको दिखाते हैं आज सुबह का नज़ारा कैसे दिखता है श्री राम जन्मभूमि परिसर पूरा। और यहाँ से देख सकते हैं ये अभी पत्थर उत्तर यहाँ भी रखा हुआ है क्योंकि कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है। मंदिर पूर्ण रूप से बन चुका है, थोड़ा बहुत और वर्क रह चुका है। और हम थे कुबेर टीला पे, मैंने कुबेर टीला का वीडियो भी अपडेट किया है। मतलब ये है लेटेस्ट अपडेट यहाँ का, देख सकते हैं ये पूरा बन गया है। पीछे वाला भी जो क्या कहते हैं मंदिर था वो भी बन चुका है। और ये है हमारे जटायु महाराज जी जहाँ पर विराजमान है।